ऐसे राज की जो हमारे पैरों के नीचे दबी हुई है और जिसे सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। इसे कहते हैं द हम ऑफ द अर्थ या द टाओस हम। इमेजिन करिए, आप अपने कमरे में अकेले बैठे हैं और सडन आपको एक आवाज सुनाई देती है, एक हल्की सी हमिंग साउंड, जैसे दूर कहीं कोई डीजल इंजन स्टार्ट हो गया हो। आप खिड़की बंद करते हैं, फैन ऑफ करते हैं, पर वो आवाज बंद नहीं होती, क्योंकि वो आवाज बाहर से नहीं बल्कि जमीन के अंदर से आ रही है। वेलकम टू द मिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड वाइड हम। 1970 से लेकर आज तक, यूके से लेकर अमेरिका तक हजारों लोगों ने एक ऐसी आवाज रिपोर्ट की है जो कभी रुकती ही नहीं। साइंटिस्ट्स ने इसे इन्वेस्टिगेट किया, पर हैरानी की बात यह है कि माइक्रोफोन्स इसे रिकॉर्ड नहीं कर पाते। ये आवाज सिर्फ कुछ ही लोगों को सुनाई देती है, और जो इसे सुनते हैं उनके लिए ये किसी नाइटमेयर से कम नहीं है। उन्हें नींद नहीं आती, सर दर्द रहता है, और कुछ लोग तो पागलपन की हद तक पहुंच चुके हैं। पहले लगा कि ये फैक्ट्रीज या सबमरीन की आवाज है, पर जब सारे मशीन्स बंद किए गए तब भी वो हम चलता रहा। कुछ साइंटिस्ट्स का मानना है कि ये हमारी धरती की अपनी हार्ट बीट है, टेक्टोनिक प्लेट्स की रगड़ या ओशन वेव्स का प्रेशर। लेकिन एक डरावनी थ्योरी ये भी है कि ये किसी सीक्रेट गवर्नमेंट प्रोजेक्ट या एलियन कम्युनिकेशन का हिस्सा है, जो सिर्फ सेंसिटिव कानों को सुनाई देता है। सबसे बड़ा सस्पेंस, आज तक कोई नहीं जानता कि इसका सोर्स क्या है। शायद आपका पड़ोसी इसे सुन रहा हो, पर आप नहीं। क्या पता, शायद अगली बार जब आप बिल्कुल खामोशी में बैठे हों तो वो आवाज आपको भी सुनाई देने लगे। क्या आपने कभी अपने कानों में वो अजीब सी हमिंग महसूस की है? कमेंट में बताओ।